السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد وبارك وسلم. ذہن میں تو دو تین باتیں آ رہی تھیں، لیکن وقت بھی کم ہے اور لوگ بھی کم ہیں، کیونکہ باتیں وہ سب سے کرنے والی ہیں. پتہ نہیں لوگ آن لائن بھی آتے ہیں کہ نہیں. آن لائن ہیں لوگ؟ یہاں کتنے؟ سب سے پہلے کرنے والی بات تو یہی ہے، اور ان لوگوں کو کرنے والی ہے جو نہیں آئے. دیکھیں، ہم لوگ جو پڑھ رہے ہیں، ایک ریمائنڈر ہے. پتہ نہیں کتنی دفعہ یہ ریمائنڈر دے رہے ہیں اور کتنے اساتذہ دے چکے ہوں گے، کہ ہم لوگ جو پڑھ رہے ہیں وہ ہم عمل کے لیے پڑھ رہے ہیں اور اپنی آخرت کے لیے پڑھ رہے ہیں. آج صبح میں ایک حدیث پڑھ رہے تھے زیادہ طالبین میں، کہ ایک صحابی آئے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس، اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس کچھ غلام ہیں اور میرے ساتھ ان کا برتاؤ بالکل اچھا نہیں ہے. مجھ سے جھوٹ بھی بولتے ہیں، میرے ساتھ خیانت بھی کرتے ہیں، میری بات بھی نہیں مانتے ہیں. یعنی غلام جس مقصد کے لیے ہوتا ہے کچھ بھی نہیں کرتے ہیں، بلکہ الٹا نقصان دیتے ہیں، اور مجھے غصہ آتا ہے تو میں کبھی ان کو مار بھی دیتا ہوں اور برا بھلا بھی کہتا ہوں انہیں. تو یا رسول اللہ، میرا عمل کیسا ہے؟ آپ مجھے بتائیے کہ میں ٹھیک کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں. اپنی اصلاح کے لیے آئے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دیکھو قیامت کا دن ہوگا اور انہوں نے جو کیا وہ بھی تولا جائے گا، اور تم نے جو کیا وہ بھی تولا جائے گا. تو ان کی نافرمانی، ان کا جھوٹ، ان کی خیانت بھی تولے جائیں گے، اور تم جو ان کو ریئیکٹ کرتے ہو جس طریقے سے، وہ بھی تولا جائے گا. اگر تو برابر ہو گئے تو ان کی برائی اور تمہاری ان کے ساتھ برتاؤ، اگر تو برابر ہو گئے تو معاملہ برابر سرابر، نہ تمہارے تمہیں نہ تمہارا حق ان پر، نہ ان کا حق تمہارے اوپر. اگر تو ان کی تمہارے ساتھ برتاؤ، برا برتاؤ زیادہ ہو گیا اور تمہارا جو رد عمل ہے، ریاکشن ہے، وہ اس سے کم ہوا، تو پھر تمہارا حق ہوگا، یعنی ان کو تمہارا حق دینا پڑے گا قیامت کے دن. لیکن اگر تمہارا ریاکشن، تمہارا رد عمل، تمہارا برتاؤ ان کی نافرمانی، ان کے جھوٹ، ان کی خیانت سے بڑا نکل آیا، یعنی تم نے جو ریاکٹ کیا، رد عمل شو کیا، تم نے جو ان کو مارا یا ان کو برا بھلا کہا، اگر وہ زیادہ ہو گیا تو پھر وہ تم سے تو اپنا حق لیں گے قیامت کے دن. وہ صحابی تو عجیب کیفیت ہو گئی ان کی، رونے لگ گئے، چیخنے چلانے لگ گئے، عجیب یعنی کیفیت کے اندر چلے گئے. تو کہتے ہیں، یا رسول اللہ، یہ تو ایک ہی طریقے سے میں بچ سکتا ہوں، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ میں ان کو اپنے پاس رکھوں ہی نہ، کیونکہ اگر وہ میرے پاس رہیں گے، وہ تو ہیں ہی ایسے، وہ تو بدتمیز ہیں، نافرمان ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، خیانت کرتے ہیں، تو میں تو غصہ آئے گا. تو ایک ہی طریقے سے میں بچ سکتا ہوں کہ میں ان کو آزاد کر دوں. یا رسول اللہ، میں آپ کو گواہ بناتا ہوں، ابھی میں نے سب کو آزاد کیا. یہ تھی فکر، قیامت کے دن کی فکر لگی ہوئی تھی ان کو، کہ جو سیکھا عمل کیا، جو سیکھا عمل کیا، جو سیکھا عمل کیا. ہماری عجیب، مجھے پریشانی ہوتی ہے کبھی کبھی یہ دیکھ کر کہ ہم لوگ سیکھ رہے ہیں لیکن عمل کہاں ہے، عمل کدھر ہے. ایسا لگتا ہے کہ ہمیں فکر ہی نہیں ہے کہ ہم نے قیامت کے دن کھڑے ہونا ہے، اللہ کو جواب دینا ہے.
कितनी दफ़ा हमने ये भी पढ़ी है, बात सीखी है, ख़ास तौर पे जो साथी बहुत पुराने हैं, बार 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 हमने ये बात कही कि देखें अगर कोई बहस में पड़ जाए, बहस का जवाब ना दिया करें, चुप हो जाएं। देखिए वही बात आ गई ना, आपने मुझे मेरे से बहस की, आपने मेरे साथ बदकलामी की, मैं जवाब में आपसे बहस करता हूँ, मैं आपके साथ बदकलामी करता हूँ खुदा ना खास्ता। अब वही बात होगा, क़यामत का दिन आएगा, आपके आपके अल्फाज इधर होंगे, मेरे अल्फाज इधर होंगे, पलड़ा ऊपर नीचे होगा। अगर तो मेरा पलड़ा जो है वो नुकसान में चला गया तो मैं आपका हक देना पड़ेगा मुझे क़यामत के दिन, और आप छोड़ेंगे थोड़ी मुझे क़यामत के दिन। कोई नहीं छोड़ेगा, ना बाप छोड़ेगा, ना माँ छोड़ेगी, ना बहन छोड़ेगी, ना भाई छोड़ेगा, ना बेटा छोड़ेगा, ना बेटी छोड़ेगी, ना बीवी छोड़ेगी, ना शौहर छोड़ेगा, कोई भी नहीं छोड़ेगा। उस दिन कहेगा हक तो मेरा वापस। तो ये फिक्र की बातें हैं ना, लेकिन हमारे अंदर फिक्र पैदा नहीं हो रही। मेरी इन सबसे ज़्यादा फिक्र ये है कि हमारे अंदर फिक्र पैदा नहीं हो रही। अब यकीन जाने मैं आपको दिल की बात शेयर कर रहा हूँ, आप सारे मेरे अपने हैं इसलिए मैं दिल की बात कह देता हूँ खुलकर। मेरे दिल में ये वसवसा आया, कई दफ़ा आया, आता भी है। मैं उसको यहाँ से सुन को शैतानी वसवसा है, लेकिन मैं शेयर कर रहा हूँ कि शैतानी वसवसा है। वो ये आता है कि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, क्यों कर रहे हैं, इसको बंद करें। यकीन जाने जब अमल ही नहीं है तो हम क्या कर रहे हैं। ये मेरे ऊपर आता है वसवसा ही है, फिर मैं इस्तग़फ़ार करता हूँ, अस्तग़फ़िरुल्लाह, कि अगर एक बंदा भी ठीक हो जाए तो इंशाअल्लाह ताला हमारी आखिरत बन जाएगी। एक बंदा भी ठीक हो जाए, एक बंदे की हिदायत सुरख ऊँटों से, 100 सुरख ऊँटों से बेहतर है। लेकिन जब मैं बहैसियत जमात देखता हूँ ना, तो जो मेरी एक विज़न है, मेरा एक सोच है, वो उस सोच पे उससे कोसों दूर हैं हम लोग। इवन सो मच सो कि हमारी सीनियर क्लासेस, बहुत माजरत के साथ, हमारी सीनियर क्लासेस किरदार, अमल, एटीट्यूड, बिहेवियर, पर्सनालिटीज़, जहाँ मैं देखना चाहता हूँ ना, मेरी अपनी भी नहीं है, मैं खुद भी कोशिश में लगा हुआ हूँ, लेकिन उससे कोसों दूर हैं। वो चेक होना चाहिए ना देख के ही, वइबादुर्रहमानल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दी हौना वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा। पूरी जो क्वालिटीज़ अल्लाह ने कहा, देख के पता चल जाता है, ऐसे आजी के साथ चलते हुए आते हैं, देख पता चल जाता है अल्लाह के बंदे आ रहे हैं, उनकी चाल ढाल बता देती है अल्लाह के बंदे हैं। कुरान में यही है ना, अल्लज़ी, पहली बात उनकी चाल ढाल बता देती है अल्लाह के बंदे, वइबादुर्रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दी हौना, आजी की चाल चलते हैं, देखने से पता चल जाता है ये नेक लोग हैं। ना चाल ढाल हमारी बदली, उसी तरीके से कभी आपस में बात करें, अगर आप देख लें, एक वीडियो बना लें, लगता है कि ये 8वें साल के हैं, 7वें साल के हैं, 6ठे साल के हैं। मुझे तो नहीं लगता, यकीन जाने। हमारी ना बातों में नरमी आई, ना आजी आई, ना खिदमत खल्क आई, ना बहस मुबासा ख़त्म करने की बातें आईं, यानी पूरी एंड टू एंड बहुत सख्त मेहनत की ज़रूरत है। कभी कभी वाकई में मुझे ऑनेस्टली मायूसी होती है, लेकिन फिर वो वसवसा है, फिर मैं निकालने की कोशिश करता हूँ अपने आप को उससे, लेकिन बहुत तकलीफ़ होती है। तकलीफ़ तो बहुत होती है, इसमें तो कोई शक नहीं, बहुत शदीद तकलीफ़ होती है। और मेरी ज़ात बहुत सेंसिटिव भी बहुत है, हसास शख्सियत है मेरी, मैं छोटी छोटी बातों को बहुत महसूस कर लेता हूँ, शायद मेरी कमज़ोरी है, लेकिन होते हैं, अल्लाह ने मुख्तलिफ बंदे बनाए होते हैं, तो मैं ऐसा ही हूँ। तो मेरे भाइयों, दोबारा से रिमाइंड कर रहा हूँ कि हम लोग अमल के लिए आए हैं यहाँ पर, हम लोग अमल के लिए आए हैं, हम लोग अमल के लिए आए हैं। एक बात को 50 दफ़ा कहा जाता है तब भी लोग नहीं सीखते, फिर वही करते हैं जो पहले कर रहे होते हैं। एक और इसकी मिसाल, अपने हमारे फाइनेंस मैनेजर साहब यहाँ मौजूद नहीं है, उनको सफ़र करना पड़ा है। तो एक दफ़ा फिर हमने कब रिमाइंडर दिया था, फीस वाला, सितंबर था, जब हम लोग बिल्कुल शॉर्ट हो गए थे रेंट से, सितंबर था। अक्टूबर में मैंने कहा था रिमाइंडर देने की ज़रूरत है शायद, या नवंबर में कहा था शायद, या अक्टूबर में, वो यहाँ बैठे हुए थे, कहते नहीं ज़रूरत,
नवंबर में फिर वही बात हुई, वही मसला, सेम इशू। यानी कि वो एक दफ़ा रिमाइंडर दिया था तो एक 5 दिन 10 दिन के लिए शायद लोगों में कुछ जज्बा आया था, लेकिन बस वहाँ से सुना, और वो भी अल्लाह का शुक्र है। मैं आपको ऐसे ऑनेस्टली बताऊँ कि उसके सबको जज्बा नहीं आया था, कुछ लोगों को आया था माशाल्लाह, कुछ लोगों ने चंक दिया, उससे हमारा मसला ठीक हुआ। लेकिन नवंबर में सेम इशू दोबारा से। मैंने कितनी पूरी कितना 1.25 घंटा लगाया था, याद है इस टॉपिक पे मैंने 15 मिनट ऊपर ले लिए थे। मुझे नवंबर में फिर वही बताया गया कि मैंने उसमें कितनी तरगीब दी थी। मैंने बताया था कि सहाबा इस चीज़ से नहीं, लोगों को दिखाने के लिए नहीं करते थे। मैंने मिसालें दी थी, वो खजूर भी ला के दे देते थे अगर कोई नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते थे तो, वो खजूरें ले आते, उनके कुछ नहीं होता था, सारा दिन मेहनत करते थे और खजूर मुट्ठी भर खजूर आके देते थे, या रसूल अल्लाह ये हमारी तरफ से कॉन्ट्रीब्यूशन है। ये मिसालें दी थी कि नहीं दी थी? मैंने कहा था आप कुछ नहीं दे सकते, मैं समझ से तो 5 तो दे सकते हैं, 10 तो दे सकते हैं, 20 तो दे सकते हैं। कहा था कि नहीं कहा था? मैं नवंबर में फिर हमारे साथ वही इशू, और मैंने थोड़ा सा यानी एक ओवरऑल एक असेसमेंट की, पता चला अभी भी बहुत सारे साथी हैं ऐसे जो कुछ नहीं दे रहे। क्या फ़ायदा हुआ मेरी उस 1.25 घंटे की स्पीच का? यहाँ से सुना, यहीं से निकाल दिया, कुछ समझ से बाहर है मेरी ये बातें। अब दिल दुखता है, अभी बारबेक्यू था, मैसेज किया बिलाल साहब ने, अदील साहब ने वहाँ पे अनाउंस किया, लेकिन 100 में से सिर्फ 13 लोगों ने कंट्रीब्यूट किया। कैन यू बिलीव दैट? मतलब मैं तो, मेरी समझ में नहीं आती हैं ये बातें कि क्यों हम लोग अमल के लिए नहीं कर रहे, किस लिए कर रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं, क्या क्या कर रहे हैं, हम लोग कर क्या रहे हैं? ये मेरा सवाल है, हम लोग कर क्या रहे हैं, करना चाहते क्या हैं, हमारा मकसद क्या है, ज़िंदगी का मकसद क्या है? छोड़ें, कोई कहेगा मैं नहीं पढ़ता, फिर तो ज़िंदगी तो गुजार रहे हैं ना, मरना तो फिर भी है, अल्लाह के पास तो फिर भी जाना है, क़यामत के दिन हिसाब तो फिर भी देना है। वली कुल दराजा तो मिम्मा अमिलो, दर्जात तो जन्नत के फिर भी अमाल के मुताबिक होने, कर क्या रहे हैं हम लोग? मेरे सवालात हैं, मेरे अपने आप से हैं सबसे पहले, और फिर हम सब से। नमाजें हमारी फिर बेहतर बनाने की हम कोशिश नहीं करते, फिक्र हमारी नहीं है नमाज पढ़ने की, जमात की पाबंदी नहीं है, फिक्र नहीं है, जमात मिस हो जाए तो दिल पे बोझ नहीं पड़ता, हम फिक्र इस्तिग़फ़ार नहीं करते, अगली दफ़ा कोशिश नहीं करते। हाँ, गुनाहों में हम पड़े हुए हैं, आँख अभी काबू में नहीं आ रही, ज़बान अभी काबू में नहीं आ रही, जज्बात अभी काबू में नहीं आ रहे, हम कर क्या रहे हैं? एक सवाल है जो हम सबको अपने हिसाब से करना चाहिए कि हम लोग क्यों रहे, क्यों ज़िंदगी गुजार रहे हैं, क्या मकसद है? क़यामत के दिन पे ईमान नहीं है क्या खुदा ना खास्ता? मैंने तक शुरू में कहानी सुनाई, मिसाल दी, सहाबा को कैसी फिक्र लगी होती थी, इधर बताया उधर ऐसी कैफियत कि फौरन फिक्र के वजह से अमाल करते थे, अपने आप को ठीक करते थे, अपनी इसलाह करते थे, एक दफ़ा बताने की ज़रूरत होती थी बस, और उसी वक्त करेक्टिव एक्शन होते थे, उसी वक्त इसलाह होती थी अपनी। हम लोग इतनी दफ़ा कहते हैं फिर भी जू नहीं रिंग थी। लम्हा फिक्री है कि नहीं, है कि नहीं भाइयों, ये बता दें है, क्योंकि मौत आने वाली है, अल्लाह के पास जाने वाले हैं, हमारी क़यामत तो वही है, उसी वही दिन है जिस दिन हम अल्लाह के पास जाएंगे, उसके बाद तो बरज़ख है, वो तो पता नहीं कैसे गुजरेगी, क़यामत के दिन उठेंगे इंशाल्लाह। तो ये बहुत लम्हा फिक्री है ना, लेकिन हम लोग नहीं बदल रहे अपने आप को। मैं चाहता हूँ एक ऐसी जमात हो देख के एक लगे कि अल्लाह के बंदे फिर रहे हैं, अल्लाह के बंदे फिर रहे हैं। सबको खिदमत में हिस्सा लेना चाहिए, सबको यानी एक बराबर, सब लोग एक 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 फिक्र के साथ हों। एक तो ये रिमाइंडर था जो मेरा दिल चाह रहा था, दूसरी बात जो मैं चाहता था सब होते, ये भी इसके लिए भी सभी चाहिए, लेकिन अल्लाह करे कि एक प्लीज़ ये जो मैसेज है, कौन करता है ये मैसेज, ये जब आप इस मैसेज को करें तो आप कम से कम ना हर रोज़ अगले एक हफ्ते तक
एक रिमाइंडर करना है कि प्लीज़ इसको सुने, प्लीज़ इसको सुने, प्लीज़ इसको सुने रोज़ाना, ताकि जो कभी तो कोई तो सुन लेगा इंशाल्लाह। दूसरी बात, अच्छा पहली बात तो इसी का ततिमा फिनिशिंग कि खुदा के वास्ते प्लीज़ ये जो अल्लाह ने माल दिया है ना, इसको इस्तेमाल करें जन्नत कमाने के लिए, प्लीज़ कंट्रीब्यूट किया करें, ये छोटी बात नहीं है। अल्लाह ने मौका दिया है, 5 दें 10 दें 50 दें 5,000 दें 50,000 दें वट एवर, जितना अल्लाह ने दिया उसके मुताबिक दें, ठीक है। मत ये अपॉर्चुनिटी ज़ाया करें, प्लीज़ आइंदा प्लीज़ मुझे रिमाइंड कराने की ज़रूरत ना पड़े, मुझे हो हर महीने कि यार इस बंदे ने दिया है, बेशक 5 दिया है, 1 दिया है बेशक, इससे भी फ़र्क नहीं पड़ता, 1 दिरहम, लेकिन कोई बंदा इस अपॉर्चुनिटी को मत छोड़े, कोई बंदा प्लीज़। अल्लाह करे मुझे दोबारा याद कराने की ज़रूरत ना पड़े। दूसरी बात जो असल बात थी करने वाली, जो मैं सोच रहा था पिछले एक आध हफ्ते से करने की, वो ये है कि अल्लाह ताला ने अपने दीन का एक बड़ा अजीब उसूल बनाया हुआ है हमारे फ़ायदे के लिए। वो ये बनाया है कि अल्लाह ताला ने ये दुनिया दारुल असबाब बनाई है, ये असबाब की जगह है, हर चीज़ सबब से होती है। प्यास लगती है मैं पानी पीऊँगा, अल्लाह प्यास बुझा नहीं सकते क्या बग़ैर पानी के, भी बुझा सकते हैं, लेकिन अल्लाह ने एक सबब बनाया, पानी पियो प्यास बुझेगी, खाना खाओगे भूख मिटेगी, निकाह का अमल करोगे तो औलाद होगी, सबब बनाया। और अल्लाह ने इसके ख़िलाफ़ करके भी दिखाया, असहाब कहफ को 300 साल तक तकरीबन सुला के रखा बग़ैर खाए पिए, है ना। अल्लाह ताला ने मरियम अलैहिस्सलाम से बिन बाप के औलाद दे दी बिन शौहर के, आदम अलैहिस्सलाम हव्वा अलैहिस्सलाम बिन माँ बाप के पैदा हुए वगैरह, तो अल्लाह ने करके भी दिखाया। सबब की अल्लाह को ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये दुनिया दारुल असबाब अल्लाह ने बनाई है कि सबब इख्तियार करो। अल्लाह ताला ने इस दीन का उसूल यह बनाया है कि दीन को आगे पहुंचाने के लिए लोगों पे वो डाल दिया कि तुम दीन को आगे लोगों तक पहुँचाओ, जिसको तबलीग भी कहते हैं, पहुँचाना। ज़राए हैं, एक तो ये है कि तबलीग, जैसे तबलीगी जमात होती है, घर घर जाते हैं, लोगों से बात करते हैं, एक तरीका है, पढ़ना पढ़ाना एक तरीका है, दावत व इरशाद का काम करना, इस्लाह व इस्लाह का, तरबियत का काम करना एक तरीका है, तो खानकाहों में हो रहा है मिसाल के तौर पे, मदारिस में हो रहा है, ये सारे तबलीग के मुख्तलिफ तरीके हैं, ये दीन को आगे पहुंचाने के मुख्तलिफ ज़रिए हैं। इसके अलावा भी दीन के काम हैं, लोगों की खैरख्वाही का काम, सोशल वेलफेयर का काम, ये भी अगर अल्लाह की खातिर किया जाए तो दीन की, दीन का एक शोबा है वगैरह, तो बहुत शोबे हैं दीन के। अल्लाह ताला ने बंदों पे डाल दिया कि तुम लोग करो, अल्लाह ताला के ख़ुद हर बंदे का ख्याल नहीं रख सकते, रख सकते हैं, अल्लाह ने मेरे ऊपर डाल दिया लोगों का ख्याल करें, सबब बना दिया मुझे और आपको, क्यों, मुझे और आपको अजर देने के लिए, मुझे और आपको अजर देने के लिए। अल्लाह ताला हर बंदे के दिल में इल्म डाल सकते थे, अल्लाह ने बहुत उलूम डाले भी हैं, क्या हमें कहीं किताब में पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है कि जी ठंडे पानी में हाथ डालेंगे तो ठंड लगेगी और गर्म पानी में हाथ डालेंगे तो जलेगा, कभी किसी किताब में पढ़ के सीखा हमने, एक्सपीरियंस से पता चल गया ना। तो अल्लाह ताला चाहते तो सारे उलूम हमारे दिल में डाल सकते थे, अल्लाह ने सारी तरतीब बनाई ताकि कुछ पढ़ाने वालों को अजर मिले, पढ़ने वालों को भी अजर मिले, मेरे और आपके अजर के लिए, समझ में आ रही है बात। तो कहने का मकसद ये है कि अल्लाह के दीन की खिदमत का जज्बा दिल में पैदा करें अपने अजर के लिए, सब लोग, सब लोग, सब लोग। अल्लाह ताला किसी बंदे से दीन का काम लेते हैं और फिर एक बंदा सारे काम नहीं कर सकता है, एक बंदा सारे काम नहीं कर सकता, यहाँ तक कि नबी अम्बिया अलैहिस्सलाम को अकेला अल्लाह ने नहीं छोड़ा, उनके अल्लाह ताला ने रुफका दिए, उनको कंपेनियंस,
मददगार, हाँ, अंसार, सहाबा, हवारी, ये सारे अल्फाज आए हदीस और कुरान के अंदर, उनके मददगार, उनके सहाबा, उनके साथी, उनके उनका कंपेनियंस, हाँ, उनके उनकी उनकी मदद करने वाले। क्यों अल्लाह ताला ने उन सब को भी एक नबी की काम में शरीक करके उनको अजर देना था, ये वजह थी। और ये अल्लाह ताला की तरतीब रही है हमेशा से कि अल्लाह ताला किसी एक बंदे को सॉर्ट ऑफ लीडरशिप क्वालिटीज़ देते हैं और फिर अल्लाह ताला उसको वर्कर्स देते हैं, काम करने वाले, और ये पूरी जमात मिलके अल्लाह के दीन की खिदमत करती है, सबको अजर मिलता है। कितना अजर मिलता है हमारी सोच से बढ़कर, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम, अल्लाहु अकबर। अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेंगे और तुम्हारे कदम जमा देंगे। किस पे जमा देंगे? हर बातिल के ख़िलाफ़ जमा देंगे, हक पे जमा देंगे, मौत के वक्त कलमे पे जमा देंगे, कब्र के अंदर सवालों में जमा देंगे, क़यामत के दिन जमा देंगे। किस पे? इन तंसुरुल्लाह, अगर तुम अल्लाह के दीन की मदद करोगे। कितना बड़ा अजर है, हमारी सोच से बढ़कर है, हम नहीं उसका अंदाज़ा कर सकते। अल्लाह ताला आपको जमा देंगे, अल्लाह तुम्हारी मदद करेंगे हर जगह पे। अल्लाह को मेरी ज़रूरत नहीं है, अल्लाह को मेरी ज़रूरत नहीं है, अल्लाह को मेरी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर मुझे तौफीक मिल जाए कि मैं अल्लाह के दीन की किसी भी तरह से मदद खत कर सकूँ, खिदमत कर सकूँ, तो ये मेरे लिए इतने बड़े एजाज़ की बात। हर बंदे के पास अपॉर्चुनिटी है, हर बंदे के पास इंडिविजुअली अपॉर्चुनिटी मौजूद है कि वो अल्लाह के दीन की खिदमत कर सकता है। एक बंदा करता है, वो एक सॉर्ट ऑफ, हमारी कंपनीज में भी ये होता है, बड़ी कंपनीज में एक सीईओ होता है, फिर मैनेजर्स होते हैं, फिर मैनेजर्स के अंदर लोग काम करते हैं, सारे मिलकर एक कंपनी को चलाते हैं, ऐसे ही है ना। इसी तरीके से बस यही तरतीब है, हमारे सीईओ है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर अल उलमा वरासतुल अंबिया, उलमा जो हैं उनके वारिस हैं, उनके मैनेजर्स हैं, समझ लें, उनके लिए काम करते हैं, और फिर बाकी लोग भी हैं जो उनके अंसार हैं, उनकी मदद करने वाले हैं। ये पूरी जमात मिलके अल्लाह के दीन की मदद करती है और इस दीन को आगे आने वाली नस्लों तक पहुंचाती है और उस नस्ल पे भी काम करती है जो कि नस्ल उनके पास होती है। जॉब अपॉर्चुनिटी मौजूद है, अल्लाह ताला ने ये जॉब जो है वो क्या कहते हैं, पोस्ट कर दी हुई है ऑलरेडी, सबके लिए अपॉर्चुनिटी है, हर बंदे के लिए एम्प्लॉयमेंट का एक अपॉर्चुनिटी मौजूद है। क्या क्राइटेरिया क्या है, सीवी में क्या लिखें? ईमान और तलब, बस। मैं ये भी नहीं कह रहा नेकी, नेकी का भी क्राइटेरिया मैंने नहीं डाला, ईमान और तलब, यह अल्लाह में चाहता हूँ करना, बस। तीसरा मैं कोई क्राइटेरिया नहीं डाल रहा इसके अंदर, मैं नेकी का क्राइटेरिया भी नहीं डाल रहा, क्योंकि नेकी क्राइटेरिया होता ना तो ना मैं इधर बैठा होता ना आप इधर बैठे होते, यकीन जाने। अगर नेकी का क्राइटेरिया होता तो हम में से कोई इधर ना बैठा होता। तो ईमान और तलब, अल्लाह को तलब दिखानी है बस, और अल्लाह ताला जॉब देने को तैयार है। फायदा किसका होगा? मेरा और आपका। तो हर बंदे को दीन की खिदमत का जज्बा पैदा करना चाहिए अपने अंदर, हर बंदे को, और अल्लाह से मांगना चाहिए तलब से। हर बंदे को दीन की खिदमत का जज्बा पैदा करना चाहिए, अल्लाह से मांगना चाहिए, फ़ायदा मुझे और आपको है खिदमत के लिए। जब किस और किसी, मैंने बताया शुरू में कि हर तरह, बहुत सारे एवेन्यूज़ हैं, बहुत सारे जगह हैं, एज सिंपल एज स्मॉल एज, इतनी छोटी कि बारबेक्यू हुआ था पिछले हफ्ते,
ہر بندے کو کہنا چاہیے تھا میں خدمت کرنے کے لیے تیار ہوں، ایز اپوز ٹو میں صرف جو ہے ککڑ کھانے کے بجائے باربیکیو کھانے کی بجائے سب کو کہنا چاہیے تھا میں خادم ہوں، مجھے یوز کریں، پتہ چلا باربیکیو ہو رہا ہے میں آؤں، جی میں حاضر ہوں خدمت کے لیے، کوئی کام ہے میرے لیے. ہم کہیں یہ کیا دین کا کام ہوا؟ ہم دین کو ہم نے وہی بات بار بار کرتے ہیں نا، ہماری نماز، ہمارے روزے، ہماری حج، ہماری زکوٰۃ، ہماری تسبیح، ہماری داڑھی، ہماری ٹوپی، ہم اس کو دین سمجھتے ہیں. یہ ہمارا مسائل ہیں، یہ ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے بحیثیت امت. وہ دین تھا، کس طرح دین تھا، کیوں، کیسے دین تھا؟ وہ باربیکیو پہ آنا آئے تھے، دین نہیں سمجھا نا، آتے ہو سمجھا ہوتا تو آتے. ہاں یار میں بھی بیمار تھا، میں اللہ کی آپ لوگوں سے محبت کی خاطر پہنچ گیا تھا وہاں، بلکہ جلدی پہنچا تھا. ہاں عشاء کے بعد بھی موقع تھا آنے کا، رات کو 12 بجے آئے تھے ہم تقریباً. اصل میں جذبہ ہی نہیں ہے نا ہمارے اندر اللہ کے لیے محبت، اللہ کی محبت میں اپنے بھائی سے جا کے ملنا، اس کو دین نہیں سمجھتے نا. اگر سمجھتے ہوتے ہیں تو کسی طرح سے بھی ایمبولینس سے پہنچ جاتے ہیں، یقین جانے. کچھ ساتھی سے میں نے پوچھا تھا کہ آ رہے ہیں، نہیں میں نہیں آ رہا، مصروف ہوں. میں بھی مصروف ہوں یار، میں بھی مصروف ہوں، میرے پاس تو کوئی نہ صبح ہوتی ہے نہ رات ہوتی ہے. صبح بھی پہنچا ہوتا ہوں، رات کو بھی ادھر پہنچا ہوتا ہوں، ویکینڈ پہ بھی پہنچا ہوں. ابھی میں کل میری والدہ، میں چھٹی آ رہی ہے 2 دن، تو میں نے کہا اب ایک اور دین کا کام کروں، اپنی والدہ سے ملاتا ہوں، جا کے ان کے خیر خبر پوچھ آتا ہوں. میری بیگم کہتی ہے کبھی میرے پاس بھی رہ جائے کریں، نہ صبح ہوتے ہیں نہ شام کو ہوتے ہیں، لیکن ماشاء اللہ اللہ کی خاطر اس نے بھی وقف کیا ہوا ہے، اللہ اس کو جزائے خیر دے. لیکن یہ بھی تو دین ہے نا، محبت، لوگوں کی محبت. حدیثیں پڑھیں کہ لوگوں کی محبت، صرف اللہ، لوگوں سے اللہ کی محبت کی خاطر ان سے جا کے زیارت کرنا، ان سے ملاقات کرنے پہ اللہ فرشتہ بٹھا دیتے ہیں راستے پہ، پوچھتے ہیں کیوں آئے ہو، فرشتہ پوچھتا ہے کہ جی میں اپنے بھائی کی زیارت کے لیے، اللہ کی خاطر، اللہ کی خاطر مجھے اس سے محبت ہے. کہتے کوئی اور غرض ہے؟ کوئی اور غرض نہیں ہے. اللہ فرشتہ کہتا ہے، خوشخبریاں سناتا ہے، اللہ نے تمہاری مغفرت کی، اللہ تم سے محبت کرتے ہیں. دین نہیں ہے؟ اطعم الطعام، لوگوں کو کھانا کھلاؤ، وہاں پہ کھانا بھی کھلا رہے تھے، وہ بھی دین ہے. ہاں کتنے دینی اسپیکٹس اس کے اندر، ایک باربیکیو کے اندر جمع تھے. تو ادھر اگر کوئی خدمت کے لیے اپنے آپ کو حاضر کرتا ہے، وہ بھی دین کی خدمت تھی ایک طرح سے. بہت ایوینیوز ہیں دین کی خدمت کے. یہاں پہ بھی ہم لوگ، اللہ کا شکر ہے یہ جو جگہ ہے، ادھر بہت خدمت کے مواقع موجود ہیں، لیکن کوئی ہاتھ کھڑا تو کرے، لوگ ہاتھ ہی نہیں کھڑا کرتے. اوپر سے انفارچونیٹلی بد قسمتی کی بات یہ ہے کہ جنہوں نے ہاتھ کھڑے کیے بھی ہیں وہ پتہ نہیں کیوں کھڑے کیے ہیں، کیونکہ وہ بھی خدمت نہیں کرتے. ایک مانیٹرز کی میٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں ہم، کتنے عرصے سے ایک مانیٹر جمع نہیں ہوتے، کیوں؟ ٹھیک کہہ رہا ہوں نا؟ یہ ہمارے بھائی کہتے ہیں جی مانیٹرز کو میں نے ایک بریفنگ دینی ہے، ایک پریزنٹیشن دینی ہے، ہم نے ایک ایپ بنائی ہے. کتنے عرصہ ہو گیا؟ 2 مہینے ہو گئے. 2 مہینے ایک دن سارے مانیٹرز جمع نہیں ہو سکتے، کیوں؟ آؤٹ آف دا وے جا کے ہم کام نہیں کر سکتے نا، قربانی کہاں ہے؟ ہم تو کہتے ہیں جی اب مجھے گھر چھوڑ دو، تو آپ کہتے ہیں کدھر رہتے ہو؟ کہ جی میں رہتا ہوں یہاں برشا میں. اچھا چلو ٹھیک ہے، میرے راستے میں آتا ہے، میں چھوڑ دیتا ہوں. یہ کوئی احسان ہے؟ قربانی تو تب ہے نا کہ آپ نے جانا ہے ادھر اور میں رہتا ہوں ادھر، اور آپ کہیں ہاں ہاں میں چھوڑتا ہوں تمہیں، آپ جائیں یا 10 منٹ ایکسٹرا ڈرائیو کریں اور پھر اپنے گھر جائیں. یہ قربانی، یہ اجر کا مقام. کہ جی میں ٹائم نہیں ہے، ایک 2 مہینے میں ایک دن مانیٹرز جمع نہیں ہو سکتے. اٹینڈنس لیتے ہیں سارے مانیٹرز، ریکارڈنگ سب اپلوڈ ہوتی ہے وقت پہ. ہاں وہ تھا ایئر ون، 2, 5, 10 تو نہیں ہم نے کرنا نا سارے، جب کسی نے کہا میں مانیٹر ہوں. ہم نہ چھوٹے چھوٹے کام نہیں کر سکتے، اس کا کیا مطلب ہے؟ فکر نہیں ہے.
तलब नहीं है, तलब नहीं है। अब मैं आपको एक और बात बताऊं कि अल्लाह ताला बंदों को बदल देते हैं। यशा युज़हिबकुम व याति बि खल्क़िन जदीद व मा ज़ालिका अला अल्लाह बि अज़ीज़। अल्लाह ताला चाहे तो तुम्हें बदल दें और तुम्हारी जगह दूसरे लोग ले आए, और अल्लाह के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। अल्लाह को मैं बार बार कहूँ, मेरी ज़रूरत नहीं है, आपकी ज़रूरत नहीं है, किसी की ज़रूरत नहीं है। हम जो भी करते हैं वो हमारी ज़रूरत। अगर मैं कंट्रीब्यूट करता हूँ मेरी ज़रूरत, अगर मैं माली कोई खिदमत करता हूँ मेरी ज़रूरत, मैं सफाई करता हूँ मेरी ज़रूरत है, मैं किसी को खाना खिलाता हूँ मेरी ज़रूरत, कोई भी काम करता हूँ मेरी ज़रूरत है, मैं नहीं करूँगा। अल्लाह थोड़ी मोहलत देते हैं, ये भी अल्लाह की सुन्नत है, अल्लाह ताला कुछ मोहलत देते हैं। लेकिन जब बंदा अल्लाह के काम नहीं करता ठीक तरीके से, ये तो यार हमारा एम्प्लॉई दुनिया का नहीं बर्दाश्त करता। थोड़ा मौका देगा वो कहेगा ठीक है मैं तो काम करवाना है छुट्टी, जबकि उसको मुश्किल भी हो गई शायद दोबारा इंटरव्यू करने में, दोबारा वो स्किल सेट ढूंढने में, अल्लाह को तो ये भी मुश्किल नहीं है। तो अल्लाह ताला कहेंगे ठीक जाओ, और बंदा आ जाएगा, रिप्लेसमेंट हो जाएगी, रिप्लेसमेंट हो जाएगी। तो नुकसान किसका हुआ? मेरा हुआ। ये जितने मॉनिटर्स ने काम नहीं किया नुकसान उनका हुआ, ज़रूरत नहीं है, आपकी ज़रूरत नहीं है, ना इंस्टीट्यूट को ज़रूरत है ना अल्लाह को ज़रूरत है। अगर आपको अल्लाह की खातिर अजर कमाने का शौक़ था तो फिर अल्लाह का काम समझ के उसको उस एहसान के साथ करना चाहिए था। अगर एहसान के साथ, अल्लाह की खातिर, तलब के साथ, पैशन के साथ, फ़िक्र के साथ काम नहीं किया, अल्लाह को ना मेरी ज़रूरत है ना आपकी ज़रूरत है, नहीं है ज़रूरत। लेकिन अल्लाह की सुन्नत ही है कि अल्लाह ताला बंदों से काम लेते हैं, तो हमें चाहिए कि हम हाथ खड़ा करें और कहें कि मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ। मैं बहुत पहले भी एक बात की थी, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, यहाँ पे किसी के लिए कोई बैरियर नहीं है। आपको अगर मेरे से बात पूछनी है कोई, तो आपको इनसे नहीं पूछने की ज़रूरत कि मैंने मेरे से पूछे, आप मेरे से पूछे, मैं यहाँ बैठूँ आपके सामने, मैं कौन सा कोई पर्दों के पीछे बैठा हूँ, आप पूछ सकते हैं मेरे से बात। किसी को मैंने रोका बात करने से? कभी किसी टीचर ने नहीं रोका। आप डायरेक्ट जाके उनसे बात कर सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं। आपको क्या ज़रूरत है पूछने की कि मुझे क्या पसंद है? इनसे पूछने की क्या ज़रूरत है? ऐसे मिसाल के तौर पे आप मुझसे पूछ कि किस तरीके से काम करना मुझे पसंद है, क्या तरीका होना चाहिए, कोई बैरियर नहीं है यहाँ पे। हमने खुद बैरियर्स रखे हुए हैं, खुद रखे हुए हैं, पता नहीं किसने बताया हमें कि जी बैरियर होता है, कोई बैरियर नहीं होता, सबके लिए ओपननेस है, राइट? तो कोई बैरियर नहीं है कि आप लोग अपना हाथ खड़ा करें और कहें कि जी मैं खादिम खिदमत करना चाहता हूँ। लेकिन जो हाथ खड़ा करें वो फिर तलब के साथ आए, वो फिर तलब के साथ आए, वो फिर पैशन के साथ आए, वो फिर अल्लाह के लिए काम करने के लिए आए, और एक्सेलेंस के साथ काम करें, एहसान के साथ काम करें, और फिर कुर्बानी भी देनी पड़ती है उसके अंदर, कुर्बानी भी देनी पड़ती है। हम लोग सिर्फ अपनी जो नफ्स को पसंद होता है ना, बस वो काम करते हैं। असल में हम नफ्स के पुजारी हैं, सीरियसली। वो शैतान ऐसा धोखेबाज है ना, वो धोखा देता है शैतान। हम समझते हैं कि हम बड़ा अल्लाह के लिए कर रहे हैं, लेकिन असल में वो नफ्स के पुजारी होते हैं, क्योंकि हमें हमारे नफ्स को वो अच्छा लग रहा होता है। अरअयतल्लज़ी, क्या है अरअयतल्लज़ी इत्तख़ज़ा इलाहहु हवाहु, क्या तुमने ऐसे शख्स को देखा जिसने अपने नफ्स को खुदा बनाया हुआ है, अपनी ख्वाहिशात को खुदा बनाया हुआ है। हम लोग ऐसे ही हैं, जो नफ्स को अच्छा लगता है वो करते हैं, जो नहीं अच्छा लगता नहीं करते हैं। कितने साथी क्लासेस में नहीं आते, क्यों? आज मेरी सर में दर्द है, आज मेरे पेट में दर्द है, आज मैं थका हुआ हूँ। यार मैं नहीं थका होता, ये नहीं थके होते मौलाना, वो नहीं थके होते, वो तो आ जाते हैं हर रोज़, हमें क्यों नहीं छुट्टी होती फिर कि सर में दर्द है, पेट में दर्द है, सर नींद आ रही है, थकावट थकावट हमें नहीं होती, इंसान नहीं है। उस्ताद रोज़ बैठा होता है यहाँ पे, आप लोग जब दिल चाहता आते हैं, एक दिन पांच होते हैं, एक दिन तीन होते हैं, एक दिन दो होते हैं, एक दिन एक होता है, एक दिन कोई भी नहीं होता। अजीब,
यार हम भी इंसान हैं, क्यों नहीं सोचते? तो कुर्बानी देनी पड़ती है, तो जिस आए हाथ खड़ा करें कुर्बानी की नीयत से आए और अल्लाह की खातिर आए और एहसान की नीयत के साथ आए और तलब के साथ आए और अल्लाह से मांगे भी, अल्लाह ताला से दुआ भी करें, तौफीक की भी दुआ करें, और फिर अगर अल्लाह ने कबूल कर लिया आपको तो आप ही का फ़ायदा है, मेरा फ़ायदा है। लेकिन ये अल्लाह की सुन्नत है, बंदे चाहिए होते हैं, हमें चाहिए बंदे जो खिदमत के लिए तैयार हो। जो आपकी कैपेबिलिटी है, आप आईटी में हैं आईटी चाहिए, ग्राफिक्स डिज़ाइनर है ग्राफिक डिज़ाइनर चाहिए, वीडियो मेकिंग आपको आती है वीडियो मेकर चाहिए, हमें किसी को अल्लाह ने माल दिया है हमें वो जो जो सपोर्ट कर सकते हैं हमें वो बंदे भी चाहिए, हर तरह का बंदा है। जो क्लीनिंग किसको आती है क्लीनर्स भी चाहिए, जिनको कैमरा ठीक करने आते हैं वो भी चाहिए, जिनको लाइटें ठीक करनी आती है वो भी चाहिए, जिसको एसी ठीक करना आता है वो भी चाहिए, जिसको पेस्ट कंट्रोलिंग आती है वो भी चाहिए, किसी की अरबी अच्छी है वो भी चाहिए, किसी की अंग्रेज़ी अच्छी है वो भी चाहिए, किसी को एडिटिंग आती है वर्ड प्रोसेसिंग आती है वो भी चाहिए, हर तरह के बंदे चाहिए। लेकिन बंदे चाहिए जो खिदमत के लिए तैयार हो, प्लीज़। ठीक है, तो प्लीज़ अल्लाह से खिदमत की दुआ मांगा करें कि अल्लाह की खिदमत के लिए कबूल कर लें, और अल्लाह से कहा करें अल्लाह मैं काबिल नहीं हूँ लेकिन मुझे इतना पता है कि आपके यहाँ काबिलियत नहीं चलती कबूलियत चलती है, अल्लाह कबूल फरमा लीजिए। ये दुआ मांगा करें कि अल्लाह मुझे पता है कि आपके यहाँ काबिलियत नहीं चलती और काबिल तो मैं नहीं हूँ, लेकिन अच्छी बात यह है कि आपके यहाँ कबूलियत चलती है तो आप कबूल फरमा लीजिए मुझे। और फिर कबूलियत के लिए और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि कोशिश करता रहे कि इंसान गुनाहों से बचे। इन्नमा यतक़ब्बलुल्लाहु मिनल मुत्तकीन, अल्लाह ताला कहते हैं अल्लाह मुत्तकियों से कबूल करते हैं, गुनाहों से जो बचने की कोशिश करता है फिर अल्लाह के यहाँ कबूलियत होती है। तो गुनाहों से बचने की कोशिश भी करें, जैसे वो तो पहले ही मैं बता चुका, अमल करने की कोशिश करें जो जो हम सीख रहे हैं इंशाल्लाह। ठीक है सब लोग, तो इंशाल्लाह ताला आप जो करना चाहता है मैं हाज़िर हूँ, या बाकी जो इंतज़ामिया के लोग हैं, हम वैसी बात है इंतज़ामिया हम खुद खादिम हैं, जो इंतज़ामिया के साथियों से भी मैं एक दफ़ा फिर उनको रिमाइंड कराना चाहता हूँ कि हम सब खादिम हैं, हमें कोई मैनेजर नहीं है, कोई सीईओ नहीं है, कोई यहाँ पे बॉस नहीं है, हम सारे खादिम हैं, हमें साथ यानी ग्राउंड लेवल पे जाके काम करने हैं हम सब ने। बारबेक्यू हुआ था तो कोई बॉस नहीं था, हम सबको चटाइयाँ भी रोल करनी चाहिए थी, हम सबको जाके पानी भी सर्व करना चाहिए था, हम सबको जाके सफाई हर चीज़ करनी चाहिए थी, कोई हम पे हुक्म चलाने वाला नहीं है, हम सब लोग, कोई मुस्तस्ना नहीं है। मेरी ज़रूरत है ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा जा रहे थे एक सफ़र पे, तीन सहाबा सवारियाँ कम थी और लोग ज़्यादा थे, तो जब उन्होंने सवारियाँ बांटी तो एक सवारी में तीन लोग आए, एक सवारी पे तीन लोग की शेयर बना, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सईद अली थे और एक और सहाबी थे, तीन सहाबी एक घोड़े पे, तो दोनों सहाबा कहते हैं या रसूलल्लाह हम अपनी बारियाँ आपको देते हैं, आप बस घोड़े पे बैठे हम चलेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा क्यों, अल्लाह के नबी थे ना अल्लाह के रसूल थे, कहते क्यों, कहते तुम समझते हो तुम मुझसे ज़्यादा ताकतवर हो, कहते मैं तुमसे ज़्यादा ताकतवर हूँ, अल्लाह ने मुझे ज़्यादा ताकत दी है तुमसे, तो अगर तुम समझते हो ज़्यादा ताकत है तो ये गलत बात है, मेरे में ज़्यादा ताकत है तुमसे तो मैं भी चल सकता हूँ, अगर तुम चल सकते हो तो मैं भी चल सकता हूँ, और दूसरी बात क्या तुम्हें अल्लाह से ज़्यादा अजर चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, कौन कह रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हें मुझे अजर नहीं चाहिए, अजर तो मुझे भी चाहिए। तो नतीजा ये निकला कि जब मेरी बारी आएगी तो मैं बैठूंगा, जब तुम्हारी बारी आएगी तुम बैठोगे मैं चलूँगा, फिर अल्लाह के रसूल सबके साथ मिल के काम कर रहे हैं तो मेरी क्या औकात है, हम में से किसी भी इंतज़ामिया के शख्स की क्या औकात है, हम सब खादिम हैं और ग्राउंड लेवल पे जाके काम खिदमत करने की हमें ज़रूरत है सबको, तो आएँ लेकिन पैशन के साथ आएँ, तलब के साथ आएँ, अल्लाह के लिए काम करने की नीयत के साथ आएँ, और फिर कुर्बानी के साथ आएँ, अल्लाह से दुआ मांगें कबूलियत की, गुनाहों को छोड़ें, इंशाल्लाह ज़रूरत है हम सबको। ठीक है,
انشاءاللہ تو میں حاضر ہوں کسی بھی انتظامیہ کے ساتھی کے پاس جا کے آپ کہیں کہ میں یہ میں کام کرنا چاہتا ہوں کر سکتا ہوں یا جنرلی آئیں اپنے آپ کو پیش کریں میں وقت دے سکتا ہوں پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم سوچیں گے ڈیسائیڈ کریں گے کہ کیا کام ہم نے کرنا ہے کیا کروانا ہے بہت کام ہے کرنے والے ٹھیک ہے لیکن ایک ایسی پرخلوص اور پیشنیٹ جماعت چاہیے مجھے چاہیے ہمیں چاہیے جو انشاءاللہ کام کر سکیں مجھے ابھی پریزنٹ خدمت جماعت سے بہت مایوسی ہے کیونکہ شاید انہوں نے طلب نہیں دکھائی انہوں نے اس کو سیریس ہی نہیں لیا انکلوڈنگ مانیٹرز ٹھیک ہے دعائیں کیا کر رہے تھے ہم صبح کی دعائیں کر رہے تھے صبح کی دعائیں کیا کیا کی ابھی تک کون کون سی کی اٹھنے کی دعا کی ہے واش روم میں جانے کی دعا کی ہے پھر گھر سے نکلنے کی دعا کی ہے پھر مسجد میں انٹر ہونے کی دعا کی ہے اب فجر کی نماز پڑھ لی ہم نے ہے نا کتنی دفعہ سات دفعہ کس کس نے نہیں کی فجر کے بعد کون نہیں پڑھتا ہے ہاتھ کھڑا کریں دیکھیں بھائیو اگر موت آ جاتی اب تک ہاں تو یہ پڑھنے پہ میں نے فضیلت بھی بتائی تھی اللہ تعالیٰ اس بندے کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھتے ہیں تو کتنی اپرچونیٹی لاس ہو جاتی نا اگر موت آ چکی ہوتی اب تک اور یہ دعا نہ پڑی ہوتی اگر اس کی برکت سے اللہ ہمیں جہنم سے بچا لیں تو کتنی بڑی اپرچونیٹی لاس ہو جاتی یہ تو اللہ کا شکر ہے اللہ نے ابھی تک زندہ رکھا ہوا تو ابھی بھی موقع ہے ہاں تو اس لیے دعائیں سکھائی جا رہی ہیں نا کہ پڑھ لیں اس کو میں نے ابھی بات کر رہا تھا پچھلی دفعہ جو میرے خیال جو دعا سکھائی گئی تھی وہ سورہ حشر کی آخری آیات تھی جو بہت لمبی تھی تو ماشاءاللہ وہ جنہوں نے آپ کو سکھائی وہ کرتے ہیں اللہ ان کو جزائے خیر دے اس بات کے اوپر لیکن میں ان سے ایک ایسی مشورتاً بات کر رہا تھا کہ چھوٹی چھوٹی باتیں سکھائیں تاکہ عمل میں لے آئیں تو اللہم اجرنی من النار کتنا ہے چار الفاظ ہیں اللہم اجرنی من النار بس سات دفعہ کہنا ہے آسان ہے تو یہ تو لانا چاہیے نا زندگی میں اور کیا سکھائے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم مشکل دعا ہے لیکن اس کی افادیت اتنی زیادہ ہے اتنی زیادہ ہے کہ انسان کو سارے دن میں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی جنات بھی نہیں شیاطین بھی نہیں جادو والے بھی نہیں حسد والے بھی نہیں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی اتنے سارے کیسز آتے ہیں میرے پاس جن کو شیطانی اثر ہوئے ہوئے پتہ چل جاتا ہے اور پھر وہ پوچھتے ہیں جی شیطان سے کیا چیز ہمیں بچا سکتی ہے میرے بھائیوں یہی دعائیں یہی دعائیں اٹس ورتھ اٹ کہ انسان یاد کر لے اور اس کو پڑھے تین دفعہ صبح تین دفعہ شام اور کیا سکھایا ہاں سورہ حشر والی سورہ حشر والی جس کو آتی ہے پڑھے بہت اچھے ہیں اس کے بھی فضائل ہیں ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ سے اپنی رضا کا اظہار بھی کرنا چاہیے صبح و شام کہ اللہ میں راضی ہوں کہ آپ میرے رب ہیں اللہ میں راضی ہوں کہ آپ نے سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میرا نبی بنا کر بھیجا اور میں راضی ہوں اس بات پہ کہ اسلام میرا دین ہے اپنی رضا کا اظہار کرنا اللہ کا شکر ادا کرنا ہے اور اللہ کا ایک اللہ تعالیٰ کا ایک اور اصول ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم کہ جو شکر کرتا ہے اللہ اس کو بڑھا دیتے ہیں تو صبح و شام یہ وہ میں بتا رہا ہوں جو میں خود کرتا ہوں ٹھیک ہے بہت سارے اذکار ہیں صبح و شام کے لیکن یہ اذکار میں باقاعدگی سے کرتا ہوں الحمدللہ اللہ کی توفیق سے تو اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو کیونکہ میں نے ان کی افادیت دیکھی ہے لیکن اگر اس کو دل سے کیا جائے صرف زبان سے نہ کیا جائے رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسولا رضیت باللہ ربا کہ میں اللہ کو بطور رب اللہ سے راضی ہوں و بالاسلام دینا اور یہ کہ اسلام میرا دین ہے ان کو جگا دیں کہ اسلام میرا دین ہے میں اس سے بھی راضی ہوں وہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول اور میں اس سے بھی راضی ہوں کہ سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی اور رسول ہے صبح شام اپنی رضا کا اظہار کرنا چاہیے
اور جو اللہ سے رضا کا اظہار کرتا ہے نا اللہ اس سے راضی ہوتے ہیں، جو اللہ سے اپنی رضا کا اظہار کرتا ہے اللہ اس سے راضی ہوتے ہیں۔ کسی نے کسی شیخ سے پوچھا کہ مجھے کیسے پتہ چلے کہ اللہ مجھ سے راضی ہیں، اللہ مجھ سے خوش ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ اپنے دل میں جھانک کر دیکھو کہ اگر تم اللہ سے راضی ہونا تو جان لو کہ اللہ بھی تم سے راضی ہے۔ دل میں جھانک کے دیکھو کہ اگر تم اللہ سے راضی ہو تو اللہ بھی تم سے راضی ہے۔ تو اللہ سے اپنی رضا کا اظہار کرنا چاہیے، یہ شکر ہے، یہ اللہ کی اس سب سے بڑی نعمت ایمان کا شکر ہے۔ تو اس کے بدلے میں اللہ سے یہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو اصول ہے، لئن شکرتم لأزیدنکم، والا شکر کرو گے نعمت زیادہ کروں گا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ موت کے وقت ثابت قدم کر رکھیں گے انشاءاللہ ایمان پر، اور قبر کے سوالوں کو بھی آسان کریں گے انشاءاللہ اس کی برکت سے۔ ٹھیک ہے، تو کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول، تین دفعہ صبح شام۔ ابھی تک یہ سارے اذکار جو ہیں صبح شام کے اذکار ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہم اجرنی من النار، میں ذاتی طور پہ فجر اور مغرب کے بعد پڑھتا ہوں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی والی دعا بھی فجر اور مغرب کے بعد، اور یہ والی جو دعا ہے رضیت باللہ ربا والی، یہ میں عموماً فجر اور عصر کے بعد پڑھتا ہوں، اگر عصر پہ مس ہو جائے تو پھر مغرب کے بعد۔ ٹھیک ہے، سب لوگ عمل کی نیت سے انشاءاللہ، جزاک اللہ، وآخر دعوانا الحمد۔